नमस्कार। आप सभी का व्यूवर का मैसेज आया था कि मुझे रात को नींद नहीं आती, घबराहट बनी रहती है और बेवजह ही चिड़चिड़ापन बना रहता है, तो मैं क्या करूँ? तो चलिए हम बात करेंगे भस्त्रिका प्राणायाम की। आप अपने क्रॉस लेग करके और अपने दोनों हाथों को अपने नी कैप पे रखिए। आप ज्ञान मुद्रा बनाइए। लंबा गहरा श्वास भरिए। इनहेल, एक्सहेल, इनहेल, एक्सहेल, इनहेल, एक्सहेल। दोनों हाथों को आपस में रख कीजिए और आंखों पे रखते हुए धीरे धीरे अपनी आंखों को खोलिए।